क्या आपके हिप में से पॉप या क्लिक की आवाज सुनाई देती है? अगर है तो दिस कैन बी अ स्नैपिंग हिप सिंड्रोम. This is a condition when your tendon of the hip joint gets caught between the bones of your joint. This is mostly flexor tendons of the hip or IT band of your hip, which is outside and in front of your hip joint. Snapping hip syndrome is caused mostly in young people and it is very common in female athletes and female dancers. इसमें जब ग्रोथ स्पर्ट होती है तो अपनी हाइट बढ़ती है और मसल जो हिप की रहती हैं वो टाइट हो जाती हैं और उनके रिपीटेड मूवमेंट जिसमें कि हिप के बेंडिंग बार बार होती हैं तब ये मसल बीच में आके कॉट अप हो जाती हैं एंड दिस प्रोड्यूसेस अ क्लिक साउंड और अ पॉप साउंड. दिस कंडीशन इज मोस्टली पेनलेस. इसमें दर्द नहीं होता है तो इसको ट्रीटमेंट की बहुत ज़रूरत नहीं होती है. बट कभी कभी ये कंडीशन पेनफुल हो सकती है जिसमें कि अपन को फिजियोथेरेपी या फिर मेडिकेशंस की ज़रूरत पड़ सकती है. इट कैन ऑल्सो बी अ कॉज ऑफ लेबरल टेयर. जैसे कि हिप जॉइंट की जो कवरिंग होती है दैट इज नोन एज लेब्रम. व्हेन इट गेट्स टॉर्न एंड गेट्स स्टक बिटवीन द हिप जॉइंट इट स्टार्ट्स गिविंग अ पेन और स्नैपिंग और पॉपिंग साउंड. सो इट हैज टू बी ट्रीटेड एंड इट हैज टू बी डायग्नोज्ड प्रॉपर्ली. सो प्लीज विजिट डॉक्टर इफ यू आर हैविंग दिस कंडीशन.